नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल अचीवर पेंसुआ में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि सेक्रेटरी का रिजल्ट आ चुका है, तो उसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकती है। ये तो उसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ कुछ इस प्रकार रहेगी। जनरल यूआर की जो है वो 60 प्लस रहने वाली है। और जनरल EWS की बात करें तो 58 प्लस, और OBC की बात करें तो ये भी लगभग इतनी ही 58 प्लस रहने वाली है। OBC BPL की बात करें तो OBC BPL जो है वो 56 प्लस रहने वाली है। SC अनरिजर्व की बात करें तो ये 56 प्लस रहने वाली है। SC BPL की बात करें तो ये लगभग 55 प्लस रहने वाली है। ST UR की बात करें तो दोस्तों STUR जो है 55 प्लस, और SC BPL की बात करें तो 55 प्लस रहने वाली है। तो दोस्तों, हो सकता है कि ये कट ऑफ जो टाइपिंग के लिए इससे भी कम रहे। ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। जिस प्रकार से सोशल मीडिया में या YouTube में मैंने जो देखा, स्कोर जो मेंशन किए थे लोगों ने, उसी हिसाब से ये कट ऑफ बनाई गई है। दोस्तों, आई होप ये एग्जैक्ट हो, इसी हिसाब से ही टाइपिंग के लिए तैयारी करें। दोस्तों, अगर आपके मार्क्स इन्हीं के बीच में आ रहे हैं, इससे ज़्यादा आ रहे हैं, तो आप टाइपिंग की तैयारी करते रहिए। दोस्तों, बहुत ही जल्द कट ऑफ लिस्ट आने वाली है और टाइपिंग टेस्ट भी आने वाला है। अगर आपको लगता है कि कट ऑफ इससे कम या ज़्यादा रहने वाली है, तो आप अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। मैं बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा जिससे एग्जैक्ट कट ऑफ का पता चल सके। तो दोस्तों, ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो। ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो को देखने के लिए मेरा चैनल अचीवर पेंसुआ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद,